अस्सलामुअलैकुम भाई, काफ़ी दिनों के बाद वीडियो शूट कर रहे हैं भाई। तो भाई एक और नया वीडियो के अंदर ब्लॉग के अंदर खुशामदीद। तो आज हम लोग कुछ तगड़ा चीज़ करने वाले हैं। तो ये देखिए पीछे, ये चेक करिए भाई, माशाल्लाह अपनी गाड़ी पूरी पूरी खुल चुके हैं इधर। तो भाई गाड़ी तो फाइनली खुल चुके हैं, यानी इंजन ऑयल चेंज करने के लिए और कुछ एयर फिल्टर काफ़ी सारे इसके अंदर रिपेयर था भाई। पूरा गाड़ी को पूरा खोल दिया, नीचे ऑयल भी निकाल दिया। ये नीचे वाला हिस्से में देखो, ये कुछ ऐसे नज़ारे दिख रहे हैं भाई गाड़ी के। तो मस्त मज़ा आया। तो इसके बाद हम लोग कुछ जाके सामान भी लेकर गए। ये कुछ पड़ा है देखो, कवर का कुछ, ये चीज़ ख़राब हो गया, इसको कुछ चेंज कर देना है भाई। अभी गाड़ी पीछे हमारे सर्विस हो रही है, बस कुछ छोटे मोटे प्रॉब्लम्स है। पीछे गाड़ी आपको दिखाता हूँ। तो सामान मैकेनिक भैया को हैंड ओवर करके हम लोग बाहर आके बैठ गए भाई। हमारे सामने कुछ एफजेड पड़ी है देखो, इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा लग रहा है, पूरा टायर ख़राब, सामने का पूरा पैनल्स ख़राब। हमारी गाड़ी तो अंदर खड़ी है भाई, इसका सर्विस हो रहा है। आज तो मौसम कुछ ख़तरनाक ही लग रहा है भाई, बहुत धूप लग रही है, रोड के ऊपर बहुत ट्रैफिक है, पैदल पैदल घूमे जा रहे हैं भाई। कुछ आगे, बहुत आगे शॉप है, उसमें जाके हम लोग सामान लेके आएंगे। ये वाला स्टेम और कुछ सामान, हम लोग सामान लेके आपसे मिलते भाई। हम लोग अभी सामान ला के उसको दे दिया भैया को। अभी इधर हम लोग कुछ फूड ऑर्डर किया था, फूड आ गया भाई। थोड़ा बहुत भूख लग रही है, अभी हम लोग नूडल्स मंगवाया। तो चलिए भाई बैठ के खाते हैं। देखिए भाई, खाने के बीच में हम लोग फिर से व्लॉग शुरू कर दिया। ये कुछ प्याज दिया है हम लोग, और एक चिकन नूडल्स, और एक कुछ सॉस। इसने स्पून नहीं दिया भाई, बहुत गलती किया, शट। लोकेशन देखिए भाई, मैकेनिक शेड में हम लोगों का जुगाड़ू तरीका, पूरा गाड़ी भाई। मुबारक हो माशाल्लाह, अपनी गाड़ी चकाचक तैयार हो गई। ये देखिए सब नया, इंजन ऑयल नया, फिल्टर, एयर फिल्टर नया डाल दिया। और ये कुछ और अंदर कुछ सामान, इधर बोल्ट वोल्ट सब लूज़ हो गए थे, ये सब अल्हम्दुलिल्लाह तैयार हो गया भाई गाड़ी का कुछ ऐसा। और उधर साइड से चेक कर दे, ये रही भाई माशाल्लाह कुछ इधर साइड का लुक्स। वाटर वॉश करवाया, कोई फ़ायदा नहीं है। मौसम का ये चेक करिए, मौसम कभी भी वाटर वॉश करवाते कोई फ़ायदा नहीं होता। ये देखिए माशाल्लाह, हक की जमात के साथ अल्लाह की मदद। ये माशाल्लाह, ये रही कुछ। तो भाई अभी आप लोगों को इसका पूरा डिटेल से रिव्यू वीडियो चाहिए ना, सर्च करके